आज एक बार फिर से वो महसूस हुआ पेड के नीचे की छाओं हाथ में चाएं आखों के सामने तुम्हारा सुनहरा साना जारा आज एक बार फिर से वो महसूस हुआ इतने दिनों से मानो चांद सा नूर ना देखा था पर इन आखों को तुम्हारा इंतजार हमेशा था कुछ नसीबी है मेरी कि जस हवा की तुम सास लेते हो उसी हवा की हक्थार एक बार फिर से हूँ है तुमसे आज वीलो का फास्ता नहीं बस कुछ ही कदम दूर हूँ है तुम्हें अपनी आखों के आगे देखना किसी स्वर्क के नजारे से कम नहीं इस हर्याले के बीच तुमसे एक बात ना भी हो तो क्या हुआ तुम्हारी इंतजार में भी हमें कोई कम नहीं दूर से उस चहरे को पहचानने की काबलियत रखती हूँ एक नजर में तुम्हारी परचाई ना भी हूँ मैं इतनी शिद्दत से तुम्हें मभबत करती हूँ और एक और है ये मैं बस खुश नसीबी है मेरी कि ये मेरा दोस्त है और ये तविता उसी पर है किसी चीज को पूरी शिद्दत से मांगो तो पूरी काइनाद उसे तुमसे मिलाने की साजिश करती है इसकी एहमियत तो तुमसे मिल कर समझाई जब एक भरी क्लास में मेरी नजरे बस तुम ही से टकराई मन बना लिया था मैंने भी दोस्ती होगी तो बस तुमसे ही वो नाम पहली बार सुन कर भी कुछ अपना सा लगा और फिर जी तुमसे हाथ मिलाने को करा दोस्ती मुकमबर होने में कुछ समय था लगा पर मेरा दिल तो दोस्ती से जादा में ही उलजने लगा ये शहर तो मेरा अपना था कहने को तो यहां तुम पर आये थे ये आधी अधूरी भाषा तो मेरी अपनी थी पर तुम भी अपने शहर के कुछ नए रंग आये थे मुझे तो लगा था मैं शहर के चप़े-चप़े से वाकिफ हूँ पर तुम्हारे साथ सफर करने के बाद मारूम गुआ मैं तो अपने शहर में भी मुसाफिर हूँ तुम्हारी मुस्कान की वजाएं मैं अब जानती हूँ खामोशियां भी समझ पाती हूँ तुम्हारी पसंद नापसंद का मुझे पूरा हिसाब है दूर हो कर भी तुम्हारे पास होने का हिसास है मासूम मिश्क में मेरे शिकायते कम और तारीफे जादा है, उमीदे कम और शुकराना जादा है तुमको याद करके मैं सू लेती हूँ, नीन में तुमारे ख्वाबों का धागा ज़रूर बिलो लेती हूँ